बच्चों की जान लेने वाले कातिल कफ सिरप की बात करते हैं। कफ सिरप से बच्चों की मौत के मामले में हम लगातार आपको खबरें और खुलासों की एक सीरीज दिखा रहे हैं, लेकिन आज हम आपको कातिल कफ सिरप से जुड़ा एक ऐसा नंबर दिखाने जा रहे हैं जो डराने वाला है, जिसके बाद आप बच्चों को कफ सिरप देने से पहले सोचेंगे जरूर। आंकड़ों के अनुसार भारत में बने कफ सिरप से पिछले 6 वर्ष में दुनिया भर में 300 बच्चों की मौत हो चुकी है। यानी पिछले कई वर्ष में कफ सिरप से मौत का ये सिलसिला जारी है। अब कफ सिरप मध्य प्रदेश में बच्चों की जान ले रहा है। मामला सामने आने के बाद कार्रवाई की बात की जा रही है, छापेमारी चल रही है, लेकिन एक सच ये भी है कि ये सब कुछ बस कुछ दिन के लिए होता है। जब मामला शांत हो जाता है तो सिस्टम एक बार फिर शांति से बैठकर नए हादसे का इंतजार करता है। सिस्टम की लापरवाही वाला कैलेंडर भी आपको दिखाते हैं। वर्ष 2019-20 में कोल्ड बेस्ट पीसी कफ सिरप की वजह से जम्मू कश्मीर में 12 बच्चों की मौत हुई थी। भारत में अभी का मामला देखें तो मध्य प्रदेश में 20 बच्चों की जान जा चुकी है। 2022 में भारत में बनी कफ सिरप से अफ्रीकी देश गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत हुई थी। 2022 में ही इंडोनेशिया में 200 बच्चे और 2022-23 में उज़्बेकिस्तान में केमिकल वाले कफ सिरप से 20 बच्चों की मौत हुई। 2023 में कैमरून में नेचर कोल्ड सिरप से 10 बच्चों की मौत हुई। 2022 में जब भारत में बनी सिरप ने गाम्बिया में बच्चों की जान ली तो खूब हंगामा हुआ। दवा कंपनियों के लिए नियम सख्त करने और जांच करने की बात हुई। एम्स के बाल रोग विभाग के अध्यक्ष डॉक्टर पंकज हरी का यह दावा है कि वर्ष 1998 में भी इस तरह का मामला सामने आया था, जब गुड़गांव में ऐसे ही जहरीले कफ सिरप से कुछ बच्चों की मौत हुई, लेकिन उस कफ सिरप पर किसी ब्रांड का लेबल नहीं था। लेकिन जब बाकायदा लाइसेंस और ब्रांड नेम वाली दवाओं में दिक्कत आने लगे तो समझ लीजिए संकट बहुत बड़ा है। मौत की बात करें तो 20 बच्चों की मौत के बाद भी जिम्मेदारी को इधर से उधर ट्रांसफर किया जा रहा है। केंद्र की ओर से यह दावा किया जाता है कि सामान्य फॉर्मूला वाली एलोपैथिक दवाओं के लाइसेंस राज्य ड्रग कंट्रोलर देते हैं। वहीं मध्य प्रदेश के ड्रग कंट्रोल विभाग का कहना है कि जहां दवा बनी उनकी जिम्मेदारी है, और जिन राज्यों में दवा बनी वो अब बच्चों की मौत के बाद एक्शन ले रहे हैं। 20 बच्चों की मौत के बाद फैक्ट्री सील की गई है, बाकी दवाओं की जांच हो रही है। अब तक की जांच में जो सामने आया है वो बहुत हैरान करने वाला है, जिससे ये साफ हो रहा है कि कैसे दवा कंपनी ने बच्चों की जान के साथ खिलवाड़ किया। दावा है कि कफ सिरप बनाने वाली कंपनी ने मार्च 2025 को केमिकल खरीदा। कंपनी ने कुल 100 किलो प्रोपिलीन ग्लाइकॉल खरीदा था, जो बेहद ही घटिया क्वालिटी का था। साथ ही ये केमिकल नॉन फार्मास्यूटिकल ग्रेड का था, यानी दवा बनाने के लिए उपयुक्त नहीं था। कंपनी ने केमिकल की कोई जांच नहीं कराई। केमिकल में डायथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा को भी टेस्ट नहीं किया गया। इस केमिकल खरीद की एंट्री भी कहीं दर्ज नहीं की गई। जांच में केमिकल खरीद का कोई बिल भी नहीं मिला। निरीक्षण के दौरान फैक्ट्री में ऐसी अव्यवस्था और गंदगी मिली जिसने कई सवाल खड़े किए। दवाइयों को गंदगी, कीचड़ और कीड़ों से भरे माहौल में बनाया और रखा गया था। सोचिए, इस तरह से बनी दवाएं बच्चों को दी जा रही थी।